हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज मैं वीडियो पे आपको दिखाने वाला हूँ कीबोर्ड डिसअसेंबली और क्लीनिंग। तो एक मैकेनिकल कीबोर्ड कैसे साफ करते हैं फुल क्लीनिंग प्रोसेस में आपको दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे बहुत सारा स्टेजेस है, जैसे आप ओनली की कैप को खोल के साफ कर सकते हो और ऊपर से क्लीन कर सकते हो। और एक ऑप्शन है कि आप पूरा कीबोर्ड को डिसअसेंबली करके फिर से पूरा अंदर तक क्लीन कर सकते हो। मैंने पूरा क्लीन किया और अंदर तक धूल था कीबोर्ड का। सो गाइस, यहाँ पे बहुत लोग का क्वेश्चन था मेरा जो कीबोर्ड है वो मैकेनिकल है कि नहीं। अमेजोन पे रिव्यू भी देते हैं कि ये आधा मेम्ब्रेन कीबोर्ड है आधा मैकेनिकल कीबोर्ड है। तो इसलिए मुझे देखना था कि ये फुल मैकेनिकल कीबोर्ड है कि नहीं। तो ये फुल मैकेनिकल ही है। मैंने इसको पूरा खोल के देखा, यहाँ पे मेम्ब्रेन का कुछ नहीं था। मैंने पूरा सर्किट अंदर तक देखा। ये जो सस्ता वाला ब्लू स्विच आता है यहाँ पे थोड़ा मैकेनिकल फील कम होता है। मतलब अगर आप ओटेमू भी लेते हो वहाँ पे आपको मिल जाता है फुल मैकेनिकल फील। तो वैसे अभी मेन बात पे आते हैं कि सबसे पहले क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले आप जितना की कैप है वो निकाल लीजिए। तो ये मैंने पहले निकाल के रखा, रिकॉर्ड नहीं हुआ। तो ये मैंने हाथ से निकाला। मैं यहाँ पे कोई टूल नहीं यूज़ किया, जैसे की कैप रिमूविंग टूल होता है उससे ज़्यादा टाइम लगता है। हाथ से खींच के निकाल लीजिए, बट इतना भी हाई प्रेशर मत दीजिए, धीरे धीरे से निकालिए, इतना टाइम भी नहीं लगता। और एक चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि जब आप इंस्टॉल करोगे तो आप अमेजोन नहीं तो फ्लिपकार्ट देख लीजिए, वहाँ पे कीबोर्ड का फ़ोटो निकाल लीजिए, वहाँ से आप फिर से जितना की कैप पे लगा दीजिए। तो सबसे पहले की कैप निकालने के बाद आपको यहाँ पे क्लीन करना पड़ता है। जितना ब्लू स्विच का जो कंपोनेंट है वो बाहर दिखाई देता है, तो वहाँ पे पूरा क्लीन करना पड़ता है। और आपको ज़्यादा क्लीन करना है तो जो मेटल का प्लेट होता है, बहुत सारा स्क्रू होता है, वो आप क्लीन कर लीजिए। यहाँ पे देख लीजिए मैं कैसे इसको ओपन कर रहा हूँ। सो गाइस, यहाँ पे देख लीजिए मैं अभी ये खोल रहा हूँ। तो ये जो कीबोर्ड का बिल्ड क्वालिटी है काफ़ी अच्छा बना है। इसका जो बॉडी का डिज़ाइन है, यहाँ पे जो स्पेस बार है उसके लिए भी स्क्रू है पीछे दो। स्क्रू नहीं खोलने से आपका स्पेस बार निकलता भी नहीं है। ये काफ़ी हैवी बना है, स्पेस बार सपोर्ट दिया अच्छा खासा। तो यहाँ पे मैंने ये दो निकाल दिया। तो यहाँ पे अभी मेन कीबोर्ड का निकालना है। तो यहाँ पे आपको ये मेटल प्लेट निकालना है। तो ये निकालने से इस बोर्ड कुछ निकल जाएगा। कीबोर्ड का मैक्सिमम सपोर्ट यहाँ पे रहता है। ये जो स्क्रू रहता है लंबा स्क्रू, तो ये आपको खोलना है हेक्सागोनल स्क्रूड्राइवर वाला बीट से। तो यहाँ पे देख लीजिए कैसे मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। तो इसको खोलने में टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता है, बहुत ज़्यादा स्क्रू दे दिया। मतलब HP ने इसको हेवी बनाया काफ़ी ज़्यादा। और ये कीबोर्ड आपको मिल जाता है अराउंड 1400 अभी मिल रहा है। तो जो प्राइस पे करते हो पूरा फुल वैल्यू फॉर मनी है। और ये रियल मैकेनिकल कीबोर्ड है, लोग बोलते हैं मेम्ब्रेन कीबोर्ड है, बाहर मैकेनिकल स्विच है। तो वैसा कीबोर्ड मैं एक बार ओपन किया था और वहाँ पे एकदम अजीब रहता है। मतलब नीचे मेम्ब्रेन जैसे प्लास्टिक रहता है, यहाँ पे वैसे कुछ नहीं है, पूरा सोल्जर किया गया है पूरा बोर्ड में सबकी। तो ये रियल मैकेनिकल है। और यहाँ पे और भी स्क्रू है, ये खोलना पड़ेगा आपको प्लस स्क्रूड्राइवर से। कीबोर्ड का मतलब डबल टाइप बॉडी है, काफ़ी अच्छा बॉडी बना है इसका। कीबोर्ड का ऐसे सस्ता प्रोडक्ट नहीं बना है। HP का बहुत लोग बोलते हो कि मेम्ब्रेन है, मतलब ऐसा बदनाम कर देते हो कीबोर्ड को। तो ये HP है, तो HP ऐसा नहीं करेगा। HP का बॉक्स में लिख दिया अगर मैकेनिकल तो वो मैकेनिकल ही देगा। तो ये सब बड़ा ब्रांड ऐसे काम नहीं करते कभी भी, उन लोगों का भी रेपुटेशन है। और यहाँ पे जो नीचे का प्लेट है काफ़ी हेवी है, काफ़ी मोटा प्लास्टिक है यहाँ पे। और यहाँ पे ये खोल रहा हूँ मैं, ये कनेक्शन है पूरा कीबोर्ड का बोर्ड का साथ। तो यहाँ पे देख लीजिए। और यहाँ पे आपको LED मिलता है, एक पार्टिकुलर LED मिलता है एक स्विच के लिए। तो यहाँ पे देख लीजिए प्योर मैकेनिकल है ये, अंदर कोई मेम्ब्रेन का सिस्टम नहीं है। ब्लू स्विच डायरेक्ट SMD में लगाया गया है। तो वैसे अभी आते हैं की कैप क्लीनिंग। तो की कैप को आपको कैसे साफ करना है। तो यही मेन चीज़ है, की कैप गंदा हो जाता है। तो की कैप जब खोलते हो तब उसको आपको बाल्टी नहीं तो छोटा सा एक मग में रखना है, नहीं तो छोटा गमला में रखना है। वहाँ पे पानी में आपको शैम्पू मिलाना है। तो यहाँ पे मैंने यूज़ किया कारवा शैम्पू। तो कारवा शैम्पू का पावर ज़्यादा होता है, इजीली क्लीन हो जाता है। तो इसको लेके आप पूरा घिस दीजिए अच्छा करके ब्रश से, तो पूरा कीबोर्ड का की कैप क्लीन हो जाएगा। और आप इसको सूखने दीजिए। आप इसको अच्छा टॉवल का अंदर रख दीजिए, पूरा धो के, साबुन रहना नहीं चाहिए, पूरा धो के रख दीजिए और एक रात रख दीजिए, सूख जाएगा जितना पानी है। तो इसको आप नेक्स्ट डे लगा सकते हो। तो ऐसा मत सोचिए कि अभी क्लीन कर दिया अभी साफ करके लगा दिया, इतना कम टाइम पे नहीं होगा।
तो इसको लगा दीजिए और थोड़ा फीका फीका रहेगा जो कलर रहता है। तो एक ही ऑप्शन है, आप डैशबोर्ड पॉलिश खरीद लीजिए, छोटा पैकेट का भी आता है। अगर आपके पास बहुत बड़ा वाला पैकेट है, नहीं तो कोई कार पॉलिश लीजिए, आप उसको कपड़ा से नहीं तो ब्रश से हल्का करके मार दीजिए, आपका पहले जैसे शाइन आ जाएगा। तो ये मैंने किया था, मेरा 2 महीना हो गया वो वीडियो शूट किया, वही क्लिप में आपको दिखा रहा हूँ। सो गाइस यहाँ पे देख लीजिए, अभी मैं सब की को पानी में डाल रहा हूँ। तो ये मैं साफ करूँगा कार वॉश शैम्पू से। आप कोई भी शैम्पू यूज़ कर सकते हो, आप हैंड वॉश भी यूज़ कर सकते हो। तो कार वॉश शैम्पू में ज़्यादा बेटर रहता है, बहुत ज़्यादा पावरफुल रहता है कार वॉश शैम्पू। तो इसको मैं धो दूँगा और धो के अभी सुखा दूँगा और कल मॉर्निंग को लगाऊंगा। तो एक दिन बाद अभी मैं इसको फिट कर रहा हूँ। तो यहाँ पे कनेक्शन लगा दिया, अभी कीबोर्ड पे असेंबल कर लेते हैं। आपका अगर कीबोर्ड में वारंटी है तो पूरा कीबोर्ड मत खोलिए, बस की कैप को साफ कीजिए। और मेरा वारंटी चला गया, 1 साल हो गया, मैं पूरा कीबोर्ड खोल दिया। तो यहाँ पे देख लीजिए एक बार। तो यहाँ पे अभी मैं स्क्रू लगा रहा हूँ, जितना प्लस स्क्रू है। अभी यहाँ पे मेटल प्लेट लगना बाकी है। यहाँ पे हेक्सागोनल स्क्रू मतलब एलन की वाला स्क्रू है यहाँ पे। तो यहाँ पे सब मैं लगा दे रहा हूँ। तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, इसलिए वीडियो फास्ट फॉरवर्ड चल रहा है। तो यहाँ पे एक एक करके स्क्रू लगेगा और आप यहाँ पे देखते रहिए जो की कैप लगता है वो कैसे लगता है, वो मैं टाइम लैप्स मोड में रख दूंगा। I've been here before and said goodbye. Oh, are you the one when I try to look, I wish I'd find? Oh, how can I love when I've been hurt 100 times? For you I'd give it one more try. देख लीजिए ये है विनाइल पॉलिश। तो ये मैं लगाने वाला हूँ सब स्विच पे, इतना स्विच है। तो इसमें पहले जैसे शाइन आ जाएगा, 1 दिन का अंदर आ जाता है, थोड़ा एब्जॉर्ब कर लेता है, फिर ऑटोमेटिक यहाँ पे पूरा चमक आ जाता है। जितना की कैप है और थोड़ा कपड़ा से भी साफ करना चाहिए, उसका बाद लगाने का बाद पूरा मिक्स हो जाता है। तो यहाँ पे कपड़ा से मैं थोड़ा घिस रहा हूँ, तो ये पूरा परफेक्टली मिक्स हो जाएगा। अभी आप देख ही सकते हो कितना ज़्यादा शाइन आ गया पूरा फुल कीबोर्ड पे, फुल बॉडी पे। तो ये लगाने से अलग ही फील आता है। अभी कीबोर्ड ऑन भी हो गया। तो अभी मैं देख रहा हूँ कीबोर्ड अच्छे से लगा है कि नहीं, काम कर रहा है कि नहीं। तो परफेक्टली काम कर रहा है। तो यहाँ पे देख लीजिए कीबोर्ड पूरा प्रॉपरली क्लीन हो गया, अंदर से लेके जितना धूल है सब मैंने निकाल दिया, बाहर से क्लीन हो गया। तो इसको बोल सकते हो 100% क्लीनिंग कीबोर्ड का। सो गाइस मैं यहाँ पे वीडियो इन कर रहा हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और कुछ पूछना तो कमेंट कीजिए। सो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। Are you the one when I try to look, I wish I'd find? Oh, how can I